हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका वीवो फ़ोन है और वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर जो आपके फ़ोन की जो आपकी फ़ोन की जो आपकी साउंड प्रॉब्लम है, जैसे साउंड आपके फ़ोन में सही से नहीं आ रहा है तो उसको आप कैसे ठीक कर पाएंगे साउंड प्रॉब्लम को। और जो आपकी स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है इसको भी आप कैसे ठीक कर पाएंगे। तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन स्पीकर एंड साउंड प्रॉब्लम को आप क्या ठीक कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोन के आइकन्स हैं इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना और स्वाइप करते ही वाला आइकन्स ओपन हो जाएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो जो आपके फ़ोन में स्पीकर एंड साउंड प्रॉब्लम है तो साउंड प्रॉब्लम एंड स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। सिंपली आपकी सेटिंग शो हो रही है तो आपको सर्च करना है। यहाँ पर कोई भी ऑप्शंस नहीं आएगा तो सिंपली आपको साउंड एंड वाइब्रेशंस पे जाना है। जैसे आपके फ़ोन के स्पीकर में वॉइस वगैरह सही से शो नहीं हो रही है, कभी आपकी फ़ोन की वॉइस चली जाती है और कभी शो नहीं होती है, तो उसकी जो प्रॉब्लम है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए डू नॉट डिस्टर्ब पे जाना है और डू नॉट डिस्टर्ब को आपको ऑफ कर देना है। जैसे अगर आपका डू नॉट डिस्टर्ब ऑन रहता है तो आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम शो करेगी। इसको ऑफ करके अपने फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे डू नॉट डिस्टर्ब को ऑफ करके। और साथ में देख सकते हैं कि आपको यहाँ से वॉल्यूम को आप डाउन करके अपने प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। फिर यहाँ से जैसे आपके फ़ोन में स्पीकर प्रॉब्लम है, स्पीकर में ही वॉइस नहीं आ रही है, बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा, तो स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना होगा। तो यहाँ से फ़ोन को आपको रीस्टार्ट कर देना है। जब आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाएगा तो थोड़ी देर बाद जो आपका फ़ोन है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही जो आपके फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम है ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। तो आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना होगा। तो हम थोड़ी देर इंतज़ार कर लेते हैं और स्पीकर की प्रॉब्लम को चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि थोड़ी टाइम लग रहा है फ़ोन होने में, तो हम थोड़ी इंतज़ार कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है और जो हमारी स्पीकर प्रॉब्लम है हमारे फ़ोन में ठीक हो चुकी होगी। और जैसे आप देखते हैं जब हम स्पीकर को चेक करते हैं उसमें वॉइस वगैरह भी शो करेगी। जैसे हम म्यूजिक ऑप्शंस पे जाते हैं और यहाँ से स्पीकर को टेस्ट कर लेंगे। जैसे इस पर क्लिक करें इस तरीके से इसमें स्पीकर वगैरह की जो वॉइस है शो हो रही है। तो इस तरीके से आप साउंड की प्रॉब्लम को यानी स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें और वीडियोज़ का शेयर करें।